Okay, so in today's video, I'll begin with unit 3, that is narrative prose. In the previous class, I covered the unit 2, which was about descriptive prose. Today, we'll be having a glance upon two passages. One passage is Great Expectations, a novel by Charles Dickens. The second will be Vikram Seth's From Heaven Lake. But today, I'll be changing the pattern a little bit. Yesterday, I read out the whole passage for all of you guys, but today I'll not be doing that because I think it takes up a lot of time. And I think comprehension and reading a passage should be done on your own. You can read that on your own. You can cover it yourself. So today I'll only do the discussion part. Let's move with the objectives. In this unit, we shall introduce you to narrative prose. And at the end, I mean, after completing this unit, we'll be able to describe the nature and functions of narrative prose, distinguish between descriptive and narrative prose, analyze different varieties of narrative prose. So, descriptive and narrative, इनके बारे में हमने पढ़ा था यूनिट 1 में, एक वर्ड की डिफरेंस थी. Description is about a person, the physical features, a landscape, but narrative, narration is about any event. All right. Introduction. Unlike descriptive writing, which mainly concentrates on the scene, the presentation of objects, events, and situations, narrative prose shifts the focus to what happens next or what follows. Sequence of events, the order of events. Got it? Narrative prose mein event ki baat hoti hai, but uski sequence or order ki baat hoti hai. In short, a narrative presents a sequence of events. In fact, there is no story without a narrative. ऐसी कोई स्टोरी नहीं हो सकती जहाँ नरेटिव एब्सेंट हो. डिस्क्रिप्शन कॉल्स फॉर अ सर्टन काइंड ऑफ सस्टेन्ड एफर्ट एज वी सॉ अर्लियर. इट कॉल्स फॉर द एबिलिटी टू कैप्चर द वेरी एसेंस ऑफ द अरेस्टेड मोमेंट, टू रेंडर इट पावरफुली एंड एवोकेटिवली, टू रिक्रिएट एन इंसिडेंट और सीन इन ऑल इट्स विविडनेस एंड इमीडिएसी. सो जैसा हमने देखा कवर किया सेकेंड यूनिट में कि डिस्क्रिप्टिव प्रोज कैसी होती है. हमने दो तरीके के डिस्क्रिप्टिव प्रोज को पढ़ा था. फर्स्ट पैसेज वॉज इंटायरली फिक्शनल. It was entirely imaginative, written from the imagination of the writer. And the second passage was quite factual. It elaborated about the features of the African birds. So as you can see, the descriptive prose always captures the very essence of the arrested moment. इट्स अबाउट आप जितने अच्छे से, कितने एग्जैक्ट तरीके से किसी चीज़ को डिस्क्राइब करते हो, उतने पावरफुली वो रीडर के माइंड पे इम्पैक्ट डालता है. Narration, on the other hand, can take several forms. It can be slow or rapid in tempo. वो events को काफ़ी जल्दी बता सकते हैं या फिर कुछ time ले करके events को build up करके. It can be exciting or colorful or matter of fact and solidly truthful, prejudiced, distorted or heightened to impress or mislead. Narration can be purely objective, as in most scientific and technical writing. It can also come alive in the hands of highly imaginative scientists, scholars, and historians. Historians have also narrated the historical events, as though the past had been brought back to life for the special benefit of their readers. Creative writers, as well as scientists and scholars, are those who tell their own life stories. Everyone has to choose the appropriate narrative to suit their purpose. So as you can see कि हर इंसान को narrative writing की ज़रूरत होती है and सबके पास अपना एक तरीका है और अपना appropriate तरीका choose करके वह लिखते हैं अपना narration. चाहे वह scientist हो या फिर scholar हो, अगर वो अपने life के बारे में, अपने बारे में बताने की कोशिश करेंगे या लिखेंगे तो उनको एक appropriate writing style चाहिए और उनका style narrative होगा क्योंकि वो एक event को describe कर रहे होंगे. Okay, Prachi says you are still not audible. What about others? Please confirm. Others, please confirm whether I am audible or not. Okay, I am audible. So, अगर आपको ऐसा कोई issue हो ना कि मेरी आवाज़ नहीं आ रही हो, तो आप ना पहले ऐसे यहाँ chat box में लिख के बाकी लोगों से पूछ लिया करो. और अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो यू कैन ज्वाइन बैक. एक बार लीव करके ज्वाइन करो तो वो इशू रिजॉल्व हो जाती है. प्राची, प्लीज़ चेक योर इंटरनेट कनेक्शन एंड स्विच योर प्लेस, किसी दूसरी जगह जाकर बैठो. ओके ओके ओके, वेट वेट.
नाउ सॉरी फॉर द पॉज. व्हाट आई वाज सेइंग कि ये बहुत ही फनी भी चीज़ है कि मैंने भी जो क्लासेस ज्वाइन किए हैं अभी तक गूगल मीट पे, तो क्या होता है वहाँ पे टीचर्स को मैं बोलूँगी कि मैम आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, और फिर मैम चार पांच लाइन मेरे को कह रही हैं कि चलो तुम अपना नेट कनेक्शन चेक करो, तुम लीव करके रिजॉइन करो, और उनको ये नहीं समझ में आ रहा होता है कि आवाज़ ही नहीं आ रही तो सुनेंगे कैसे, समझेंगे कैसे. वही चीज़ मैंने करी है. एनी वे सॉरी, आई होप अभी वॉइस आ रही होगी. यहाँ थे हम लोग. ओके, सो फॉर आर पर्पस हियर वी शैल एग्जामिन सम स्पेसिमेंस ऑफ नरेटिव प्रोज एनालाइजिंग देयर प्रोमिनेंट फीचर्स एज वी डिड अर्लियर विद डिस्क्रिप्टिव पैसेजेस. वी हैव सेलेक्टेड टू पैसेजेस फॉर यू, वन फ्रॉम चार्ल्स डिकेंस नॉवल ग्रेट एक्सपेक्टेशन एंड अनदर इज अ ट्रैवलॉग. इट इज अ ट्रैवलॉग फ्रॉम हेवन लेक बाय विक्रम सेठ. Let's begin with the passage. We shall begin with an excerpt from Charles Dickens' novel Great Expectation. Iske jo protagonist hai, his name is Pip, Estella. The other characters are Estella and Miss Havisham. Through Pip's narrative, Pip narrates his first visit to Miss Havisham's house. एंड ये पूरी नरेशन है किस तरीके से ये पिप है वो मिस हैविशम के घर जाता है, वहाँ उसे कैसा फील होता है, वो किन चीज़ों को देखता है, क्या समझता है. एंड वी नो अबाउट हर स्ट्रेंज डेस्टिनी, हर फ्यूटाइल बट पैथेटिक एफर्ट्स टू अरेस्ट टाइम फ्रॉम द मोमेंट ट्रेजेडी स्ट्रक हर. शी कुड एक्चुअली बिकम अ ब्राइड. ये कुछ उसके मैरिटल लाइफ से रिलेटेड है, मिस हैविशम की लाइफ से रिलेटेड, एंड उनकी ट्रेजेडी के बारे में कुछ बताया जाएगा, और उनको पढ़ के हम थोड़ा उनके लिए सिंपैथेटिक एक पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे अपना. एंड फिर शी ट्राइज टू टेक रिवेंज ऑन द वर्ल्ड बाय प्रिपेयरिंग द वे फॉर एन आइडेंटिकल ट्रेजेडी इन्वॉल्विंग टू इनोसेंट यंग पीपल शी ब्रिंग्स टुगेदर. कुछ रिवेंज का भी थीम है यहाँ. नाउ मिस हैविशम सेज मोर कैशुअली टू एस्टेला टुवर्ड्स द वेरी एंड ऑफ द पैसेज, वेल यू कैन ब्रेक हिज हार्ट. These words are central to the plot. The narrative, though presented through the eyes of an adolescent boy, has the advantage of hindsight, since it is narrated years later after he becomes an adult. He is then in a position to fully understand the implication of the various incidents that he witnessed and participated in as a boy. The boy's complete innocence and bewilderment at their occurrence are interpreted and explained by a mature mind which sees the whole story in retrospect. Everything then falls into place. This narrative lacks immediacy and urgency that go with events that are narrated as when they occur, but has the benefit of long contemplation and patient analysis of motive after emotions and feelings have had time to cool down. Iska matlab ye ki ye jo passage hai isme ये समझ में आएगा कि जो पिप है वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ये बताने की कोशिश कर रहा है कि वो चाइल्डहुड में जो चीज़ें देखा, वो चीज़ देखने से उसके दिमाग पे जो इम्पैक्ट पड़ा, वो उसको आगे जाके मैच्योर्ड लाइफ में किस तरीके से इम्पैक्ट कर रहा है. सो इन चीज़ों को कवर किया गया है इस पैसेज में. तो आप देख पा रहे होगे कि इवेंट्स कैसे हैं. तो इवेंट्स हैं उसके चाइल्डहुड से लेकर के उसके एडल्टहुड तक की इवेंट्स हैं. दैट्स वाई ये नरेटिव प्रोज है. सो जैसे मैंने बताया आपको कि टेक्स्ट आपको खुद से कवर करना होगा क्योंकि ये रीडिंग पर्पज से है. मैं सीधा डिस्कशन पे चलती हूँ. और यहाँ डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूँ आपको कि मैंने जैसे आई चेक द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एंड ऑल्सो द प्रीवियस ईयर असाइनमेंट पेपर्स वेयर आई डिडेंट फाउंड अ सिंगल क्वेश्चन फ्रॉम यूनिट थ्री, यूनिट टू, थ्री एंड फोर. ऑल दीज थ्री यूनिट्स वेयर एबसेंट. आई डोंट नो वाई. आई थिंक बिकॉज ये पैसेजेस हैं सो इनसे क्वेश्चंस नहीं आई थी. बट ऐसा मत सोचना कि इनसे आएंगे ही नहीं. मे बी इन द नियर फ्यूचर यू कैन गेट क्वेश्चंस. सो आई वुड सजेस्ट कि आप इसको एक बार एटलीस्ट रीड कर लेना. ट्राई टू अटेम्प्ट द चेक योर प्रोग्रेस क्वेश्चंस. बट प्लीज नोट इट डाउन दैट यूनिट वन, ब्लॉक वन, यूनिट वन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन पेपर इज कवर्ड विथ ब्लॉक वन, यूनिट वन इटसेल्फ. इफ नॉट मेजॉरिटी, आई कैन से इट होल्ड्स अ क्वाइट लॉट ऑफ वेटेज. So don't skip that and pay proper attention to unit 1. I'll be uploading the video on Saturday. Please check that. If you have missed the class, you can also watch the video and cover up. Now let's begin with the discussion. Pip, a country lad from a working class family, his mother-in-law, a blacksmith, was escorted by Estella. Just a second. Yeah, okay. Who was about as old as himself, but with superior airs, beautiful and self-possessed, to meet Miss Havisham, the lady of the house. तो किसकी स्टोरी है? पिप की स्टोरी है, जो कि एक कंट्री लैड है, which means a villager, village boy है, and from a working class family. उसके साथ कौन है? तो एक लड़की है जिसका नाम Estella है,
और वो दोनों सेम एज के हैं ऑलमोस्ट, एंड थोड़ी सी बड़ी, एस्टेला थोड़ी सी बड़ी है एंड वो ब्यूटीफुल है, शी इज सेल्फ पोजेस्ड एज एनी गर्ल. एंड वो दोनों जा रहे हैं मिस हैविशैम से मिलने, लेडी ऑफ द हाउस, एंड साइड डोर से उन्होंने एंटर करा है. द ग्रेट फ्रंट डोर हैड टू चेंज अक्रॉस इट आउटसाइड, विच मीन्स इट वॉज परमानेंटली बोल्टेड एंड बार्ड. द पैसेजेस वेर ऑल डार्क, द जो पैसेज थी वो पूरी डार्क थी. आप यहाँ देख पा रहे हो कि थोड़ा फेयरफुल टाइप का एक्सप्लेनेशन दिया गया क्योंकि यहाँ डार्कनेस की बात की जा रही है. नाउ पिप एंटर्ड अ रूम वेल लाइटेड, अब डार्कनेस के बाद लाइट आ रहा है जो वैक्स कैंडल्स की वजह से है. एंड नाउ पिप कहता है, विद एन एल्बो रेस्टिंग ऑन द टेबल एंड हर हेड लीनिंग ऑन दैट हैंड, सैट द स्ट्रेंजेस्ट लेडी आई हैव एवर सीन और शैल एवर सी. तो यहाँ वो बता रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है कि वो लेडी को जब वो देखा तो वो क्या कर रही थी. उनका एल्बो जो है वो टेबल पर रेस्ट कर रहा था और वो अपने ऐसे सर पे हाथ रखे, जब आदमी थोड़ा परेशान होता है, सैड होता है, जिस तरीके के पोस्चर में वो बैठता है, थोड़ा सा डिप्रेस टाइप होकर के, उस तरीके से वो बैठी हुई थी. एंड पहले तो पिप को मतलब बहुत खुशी भी देख के उसको बहुत अच्छा लगा, उनकी ज्वेलरी पूरी स्पार्कलिंग थी, उनका जो ब्राइडल अटायर था वो बहुत रिच और वाइट दिख रहा था. एंड उसके बाद वो शॉक था ये देखे कि उसके जो बाल थे पूरे वाइट थे. एंड ऐसा बताया जाता है कि ऐसा बताया जाता है कि वो शूज़ एक अपना नहीं पहनी थी, विच मीन्स कि वो फुल्ली रेडी नहीं थी कहीं जाने के लिए, या फिर ऐसे वो रेडी हो रही होंगी तो फुल्ली रेडी नहीं थी. हाउएवर पिप्स फर्स्ट इंप्रेशन ऑफ मिस हैविशैम वाज वेयर सब्सिक्वेंटली मॉडिफाइड टाइम टू टाइम, जैसे जैसे वो एक एक चीज़ नोटिस कर रहा था तो वो उसका जो इम्प्रेशन था वो चेंज हो रहा था. इट वॉज गेटिंग मॉडिफाइड, एम्पलीफाइड, री इन्फोर्स्ड. और जितने देर वो वहाँ खड़ा रहा ना, वो जो जो चीज़ें नोटिस किया उस हिसाब से उसका एटीट्यूड भी काफ़ी टाइम चेंज हुआ. नाउ द फर्स्ट इंप्रेशन ऑफ अ ग्रैंड लेडी इन डार्जलिंग वाइट रिच सेटन क्लोथ्स एंड स्पार्कलिंग जूल्स वॉज ग्रेजुअली रिप्लेस्ड बाई दैट ऑफ अ घासली वैक्स वर्क एंड अ लिटिल लेटर बाई अ वुमेन इन वैक्स वर्क. द स्केलेटन सीम टू हैव डार्क आइज, अब उनको स्केलेटन भी बोला जा रहा है, विच मीन्स कि काफ़ी ओल्ड एज की थी वो. एंड दैट मूव्ड एंड लुक्ड एट मी, थोड़ा फ्राइटफुल इमेज आ रहा है कि स्केलेटन है, उसमें एक आँखें हैं जो आपकी तरफ देख रही हैं. नाउ सिंस डे लाइट वॉज बैनिश्ड फ्रॉम मिस हैविशैम्स मेक बिलीव वर्ल्ड, रियालिटी टुक क्वाइट सम टाइम टू एस्टैब्लिश इट सेल्फ एज फार एज पिप वॉज कंसर्न. ही वॉज इनिशियली डार्जल्ड बाई द आर्टिफिशियल लाइटिंग, द सॉफ्ट कैंडल लाइट. तो पहले तो वो थोड़ा सा डैजल्ड था, एस्टोनिश्ड था वो लाइटिंग को देख के, कैंडल लाइट को देख के. बट आफ्टर दैट उनको देख के, मिस हैविशैम को देख के उसका जो एटीट्यूड था वो थोड़ा चेंज होने लगा. इट वॉज ओनली ग्रेजुअली दैट ही रियलाइज दैट द आर्टिफिशियल वर्ल्ड इन साइड द हाउस वॉज इन डीड मोर इल्यूजरी एंड ब्रिटल, विच मीन्स कि धीरे धीरे उसको ये रियलाइज हुआ कि घर के अंदर जो वो चीज़ें देख रहा है वो आर्टिफिशियल थी. उस घर के अंदर जो दुनिया थी वो बिल्कुल आर्टिफिशियल और इल्यूजनरी थी, जो सिर्फ उसे लग रहा था कि वो बहुत ही अच्छा है बट ऐसा था नहीं. हिज आइज वंस दे हैड बिकम अकस्टम्ड टू द फ्लैटरिंग इल्यूजन ऑफ इटर्नल यूथफुलनेस एंड द ग्लैमर ऑफ द ब्राइडल ड्रेस बिगैन टू नोटिस द रियलिटी बिहाइंड दम. पहले तो वो ब्राइडल ड्रेस से काफ़ी इंप्रेस हुआ था बट उसके बाद उसको उसके पीछे की रियलिटी पता चली. आई एम सो सॉरी. सॉरी फॉर द इंटरप्शन. आई डोंट नो, मेरे एरिया में आज इंटरनेट थोड़ा अनस्टेबल है. प्लीज लेट मी नो कि अभी मेरी वॉइस बिल्कुल क्लियर आ रही है नहीं आ रही है. एम आई परफेक्टली ऑडिबल और नॉट? ओके. Okay, so let me share my screen again. And एक बार ये भी याद दिलाना कि आपको कौन से लाइन तक सुनाई दिया था, which means कि बीच में मेरी वॉइस ब्रेक हो गई थी, आपने कहाँ तक समझा था वो बता देना प्लीज़. लेट इट बी, मैं अपने तरीके से स्टार्ट करती हूँ यहाँ से, ठीक लगता है. तो यहाँ अभी तक ये बताया जा रहा है कि ये जो लड़का है वो उस लेडी को देखता है तो पहले तो उसके मन में बहुत अच्छे इम्प्रेशंस आते हैं कि इस घर में बहुत हैप्पीनेस है, चीज़ें बहुत बैफलिंग हैं, एस्टोनिशिंग हैं. बट धीरे धीरे उस लड़के को उन चीज़ों के पीछे की रियलिटी समझ में आ रही थी.
Okay, so when narrator entered the house, you are saying, Shivanshu is saying that when narrator entered the house. Okay, वहां से तो मतलब स्टार्टिंग ही है वो. ठीक है, तो मैं स्टार्टिंग से ही बता देती हूँ. तो यही स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग यही है कि वो जो लड़का है पिप, वो एंटर किया वो लेडी के घर में, वो उनके अटायर को देखा, वो देखा कि वो अटायर बिल्कुल ब्राइडल अटायर है, बिल्कुल वाइट, विच वॉज मेड ऑफ रिच सेटन क्लोथ्स. शी वॉज वेयरिंग स्पार्कलिंग ज्वेलरी. बट धीरे धीरे उसे पता चलता है कि वो ओल्ड एज की है, एंड जो हैप्पीनेस दिख रहा है वो एक्चुअल में है नहीं, उसके पीछे की रियलिटी कुछ और ही है. उसके बाद कुछ आईज की डिस्क्रिप्शन है, कुछ घर की डिस्क्रिप्शन है, फिर स्प्लेंडर एंड वेल्थ ऑफ द हाउस होल्ड गेव वे टू फीलिंग्स ऑफ पिटी एंड इनफाइनाइट सैडनेस. जैसा मैं आपको बता रही हूँ, एक ही लाइन को यहाँ पे बार बार अलग अलग तरीके से बताया जा रहा है कि शुरुआत में वो एडमायर कर रहा था घर के स्प्लेंडर और वेल्थ को, बट जैसे जैसे वो चीज़ों को नोटिस करता है, ही अंडरस्टैंड्स द सिचुएशन, ही फील्स पिटीफुल, ही फील्स सिंपथेटिक टूवर्ड्स दैट लेडी, एंड ही गेट्स टू नो that the house is buried in infinite sadness. Okay, Shreya, please mute yourself. Okay, I am doing it. Let it be. What I was saying? Yes, now he proceeded to express his sympathy for her openly. Pip confessed, I should have cried out if I could. मतलब इतना उसे बुरा लगने लगा कि वो उससे लगा कि वो वहाँ रोने लगेगा. नाउ इट वॉज ओनली लेटर व्हेन ही वॉज प्लेइंग कार्ड्स विद एस्टेला दैट ही हैड द लीजर टू ऑब्जर्व दैट टाइम इन द रूम हैड स्टॉप्ड लाइक द वॉच एंड द क्लॉक अ लॉन्ग टाइम अगो. ही नोटिस दैट द शू वंस वाइट हैड नेवर बीन वोर्न. मिस हैविशैम पुट डाउन द जूल एग्जैक्टली ऑन द स्पॉट फ्रॉम विच शी हैड टेकन इट अप. हर ब्राइडल व्हील रिमाइंडेड हिम ऑफ अ श्राउड. द क्लाइमैक्स केम इन द लास्ट पैराग्राफ. So she sat corpse-like. She must have looked as if the admission of the natural light of day would have struck her to dust. Pip's narrative is thus developed in stages, interspersed with comments which correct earlier impressions. Pip addresses the disputatious reader to make the incredible situation acceptable. With his great narrative power, Dickens makes what may have appeared strange, exaggerated and incredible plausible to the reader. Dickens further makes Pip apologize for some of his bold comments and conclusions which were the result of the very limited nature of his experience, thus highlighting the credibility of the make-believe world of Miss Havisham. So as you have covered till now ki wo jo Pip hai wo author ke point of view se likh raha hai, matlab चार्ल्स डिकिंस ने पिप के बारे में बताया है फ्रॉम चाइल्डहुड टू एडल्टहुड. शुरुआत में पिप कुछ बोल्ड कमेंट्स बनाता है जो आगे जाके वो खुद उसके लिए रिग्रेटफुल फील करता है, अपोलोजाइज भी करता है. ये नरेटिव काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, विच मीन्स कि एक शॉर्ट एंड कॉम्पैक्ट फॉर्म में थी, इसमें बिल्कुल भी एग्जैजरेशन देखने को नहीं मिली. एंड देन इसी के साथ में ये वाली पैसेज एंड होती है. आप क्वेश्चंस चेक करो कि ये इवेंट्स को कौन नरेट कर रहा है. हाउ डज वन सी द इवेंट्स फर्स्ट थ्रू द आईज ऑफ अ यंग बॉय एंड लेटर थ्रू द आईज ऑफ एन एडल्ट हु हैज सीन अ ग्रेट डील. आप देख पाओगे कि चाइल्डहुड में है, किस तरीके से वो चाइल्डहुड वाले पर्सपेक्टिव से बता रहा है, आफ्टर दैट किस तरीके से वो एडल्टहुड वाले पर्सपेक्टिव से बता रहा है. वॉट डिड पिप फर्स्ट नोटिस व्हेन ही एंटर्ड द रूम. वो रूम में एंटर करके सबसे पहली चीज़ क्या देखता है. देन हाउ आर पिप्स फर्स्ट इंप्रेशन सब्सिक्वेंटली मॉडिफाइड. कि टाइम टू टाइम चीज़ों को देखते हुए, समझते हुए, ऑब्जर्व करते हुए उसका जो इंप्रेशन है, उसका जो एटीट्यूड है, वो कैसे चेंज और मॉडिफाई हो रहा है. पहले वो किस तरीके से बिल्कुल खुश हो गया था देखकर, वो बैफल्ड था, बट धीरे धीरे उसे सिंपथेटिक फील हुआ, उसे लगा कि नहीं, जो चीज़ें उसे दिख रही है वो रियलिटी नहीं है. Why does Pip feel sorry for Miss Havisham towards the end of the passage? Last में वो क्यों उनके लिए sympathetic हो जाता है, वो reason बताना है. इस तरीके से आपको बताना है. अब मैं कहूँगी कि सबसे पहले answer पे jump मत करना, passage read करना. Try to find the answers yourself. After that, match your answer with the end of the unit. Directly jump करने से कोई फ़ायदा नहीं हो, क्योंकि इससे आपकी जो critical thinking है और comprehensive ability है, ये develop नहीं हो पाएगी. सेकेंड जो पैसेज है इस बुक की,
which is passage from Vikram Seth's From Heaven Lake. ये From Heaven Lake एक travelogue है. Next passage is a travelogue written by Vikram Seth based on an extraordinarily adventurous journey from China through Tibet and Nepal to New Delhi. आप देख पाओगे चार places को cover किया गया है. China, तीन ही है. China में ही Tibet, now Nepal to New Delhi. It was a hazardous journey. No foreigner could have accomplished, least of all an Indian student at a Chinese ambiguous travel permit, Chinese university, except for a series of fortunate coincidences with the help of a highly ambiguous travel permit, which was capable of being interpreted in several ways. He was ultimately able to visit his parents despite the many obstacles he faced on the way. So, आपको इनके जो रुकावटें आई रास्ते में वो भी देखने को मिलेगा. When we examine this chapter from his travel book, we notice that he sees and records what he sees with the keen eyes and sensibility of a poet and an accomplished literary craftsman. This is the text which you have to cover on your own just after the class or whenever you get some free time. पढ़ाई के लिए टाइम तो निकालना होगा, चाहे आप जॉब में हो, कुछ भी कर रहे हो. एटलीस्ट हाफ एन आवर यू कैन टेक आउट आई थिंक. लेट्स बिगिन विद द डिस्कशन पार्ट. From the oppressive, artificially darkened interior of the Havisham household, we now turn to the living reality of the vast expanses of the Chaidam Basin, which according to the writer must be among the loneliest parts of the world. So, पहले पैराग्राफ में हमने थोड़ा सा आर्टिफिशियली डार्केंड और ये जो पैसेज थी ना फर्स्ट वाली ग्रेट एक्सपेक्टेशंस वाली वो हमने देखा. उसके बाद अब हम शिफ्ट होंगे थोड़े से लिविंग रियलिटी के तरफ. और यहाँ पे ऐसा बताया जा रहा है ये जो जगह है इट मस्ट बी अमंग द लोनलीएस्ट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. यहाँ पे बहुत कम लोग आते हैं, बहुत कम लोग दिखते हैं, काफ़ी लोनली जगह है. वॉट इज स्ट्राइकिंग अबाउट दिस पैसेज इज द एक्यूरेट एंड कंक्रीट डिटेल्स. तो आप देख पाओगे बहुत ही एग्जैक्ट डिटेल्स दी गई हैं बाय विक्रम सेठ. ही प्रेजेंट्स अबाउट दिस प्रैक्टिकली फॉरबिडन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. Besides, there is a very sympathetically and insightfully sketched character of Sui, the driver of the truck, who became a dependable friend. So, आप देख पाओगे एक new character की entry हो रही है. Sue की entry हो रही है, which is the driver of a truck, and वो दोनों friend भी बनते हैं. दोनों ने साथ में काफ़ी difficult situations भी tackle करे हैं. Now, Sue's nature is partly revealed in action and the conversations the writer had with him. उनके बारे में, सू के बारे में हम लोग कैसे पढ़ रहे हैं? थ्रू द राइटर. वो जिस तरीके से बता रहे हैं कि सू ने ये किया वो किया, उसके हिसाब से समझ पा रहे हैं कि अच्छा उसका नेचर ऐसा ऐसा था. एंड इट ऑल्सो हैज पार्टली थ्रू डायरेक्ट स्टेटमेंट्स एंड कॉमेंट्स मेड बाय द राइटर ऑन हिज अपियरेंस, हैबिट्स, फ्रेंड्स, हिज एक्सपर्टाइज एज अ ड्राइवर एंड हिज क्विक, ईजी एंड फ्रैंक डीलिंग्स विद अक्वेंटेंसेज ऑन द रेगुलर रूट हिज ट्रक टुक हिम. सू इज नो ऑर्डिनरी ट्रक ड्राइवर. He is a thinking, self-reliant and extremely competent and knowledgeable person. So, आप देख पाओगे ये जो ट्रक ड्राइवर है ये कोई ऑर्डिनरी पर्सन नहीं है. इसमें काफ़ी अच्छे स्किल्स हैं, काफ़ी अच्छी थिंकिंग है. ही इज सेल्फ रिलायंट, एक्सट्रीमली कॉम्पिटेंट है और काफ़ी नॉलेज भी है. वाइल हिज सिस्टर वॉज अ डॉक्टर, ही वॉज फेयरली सेटिस्फाइड विथ हिज जॉब एज अ ट्रक ड्राइवर, ऑल्दो हिज वर्क टुक हिम अवे फ्रॉम हिज फैमिली मोर ऑफन देन ही वुड हैव लाइक. फैमिली से दूर करती है बट स्टिल उसे वो जॉब काफ़ी अच्छी लगती है. Now, let us in particular look at the diction of the passage. In the first paragraph, one of the suffixes that recurs is less. Tree-less, grass-less, bird-less. So, ye jo suffix hai less, ye kafi bar aaya hai first passage mein. The words isolated, barren, desolate, lonely are repeated in paragraph after paragraph, emphasizing the remoteness of the area and the extreme sparseness of the population. So, wahan population kafi kam hai, log kafi kam jaate hain wahan. तो वो एरिया बिल्कुल अबैंडन टाइप की लगती है. ओके, एट द एंड ऑफ द पैराग्राफ 12 वी आर टोल्ड दैट इन प्लेसेस वन और टू फैमिलीज हैव लिव्ड इन आइसोलेशन फ्रॉम द रेस्ट ऑफ ह्यूमैनिटी फॉर परहैप्स 20 इयर्स, व्हिच सम्स अप प्रैक्टिकली ऑल दैट कैन बी सेड अबाउट द नियर कंप्लीट आइसोलेशन ऑफ दिस रीजन. प्लेस के बारे में ये बताया जा रहा है 12th पैराग्राफ में कि सिर्फ एक या दो फैमिली वहां पे रही है, isolated from the rest of humanity for perhaps 20 years,
ऐसा मतलब समझ पा रहे होगे कितनी कम फैमिली यहाँ है, 1-2 क्या ही मायने रखती है। तो आप देख पाओगे ये बिल्कुल अबैंडन्ड प्लेस है। द नेक्स्ट थिंग दैट वी नोटिस इज द वेल निट पैराग्राफ्स। वेल निट पैराग्राफ मतलब बहुत ही अच्छा वेल डिफाइंड आइडिया है इसमें, उसमें थीम्स हैं, उसमें इंसिडेंट्स हैं और सब एक दूसरे से इंटरलिंक्ड भी है। ऑलमोस्ट एवरी पैराग्राफ एंड्स विद एन एम्फेथेटिक स्टेटमेंट दैट एक्ट्स एज अ पंच लाइन समिंग अप व्हाट हैज़ बीन सेड अर्लियर। तो एक तरीके का जिस्ट प्रोवाइड करता है, जो लास्ट लाइन है हर पैराग्राफ का वो पूरे पैराग्राफ का एक सम अप प्रोवाइड करता है। द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट पैराग्राफ सिमिलरली मार्क्स अ लॉजिकल एंड क्लियर डेवलपमेंट। तो जैसे आप समझ पाओ पैराग्राफ के फर्स्ट लाइन में एक डेवलपमेंट देखने को मिलती है, एंड में एक जिस्ट देखने को मिलता है। टेक फॉर एग्जाम्पल पैराग्राफ 5 and 6 विच डील्स विद सूज प्रैक्टिकल नेचर एंड हिज स्किल एज अ ड्राइवर। आफ्टर द शॉर्ट ओपनिंग सेंटेंस ऑफ ईच पैराग्राफ वी आर गिवन कंक्रीट डिटेल्स अबाउट हिज इंट्यूटिव प्रैक्टिकलिटी सीन इन ऑपरेशन। सो आप देख पाओगे कि उस ट्रक ड्राइवर में कैसी इंट्यूटिव प्रैक्टिकलिटी है, प्रेजेंस ऑफ माइंड है। ही न्यू बाई इंस्टिंक्ट एज इट वेयर वॉट नॉइजेज वेयर ट्रिवियल एंड कुड देयरफॉर बी सेफली इग्नोर्ड एंड वॉट वेयर सीरियस इनफ टू नीड इमीडिएट अटेंशन एंड ही प्रॉम्प्टली कैरिड आउट दोज एसेंशियल रिपेयर्स विद कमेंडेबल competence. Similarly, in the next paragraph, Sue's expertise as a driver is dealt with in a forthright and convincing manner. Paragraph 7-2 is organized in an equally effective fashion. So, आप देख पा रहे हो कि ये जो paragraphs हैं, कितने अच्छे तरीके से organize किए गए हैं. It has a proper beginning, middle and end. इस तरीके से एक narrative prose को लिखा जाता है. The structure of sentences reveals considerable variety, balance and rhythm. Sentence की जो structure है वो काफ़ी मतलब variety दिखाती है, balance है उसमें और rhythm भी है. The author varies his sentences, the difference length from very short ones to long. मतलब आप देख पाओगे कि मतलब एकदम rigid नहीं है, rigid style नहीं है, वो length में भी vary करती है. जो sentences है कहीं पे short हैं, कहीं पे long हैं, ऑब्जेक्टिव है, एडवर्बियल क्लॉजेज है. इसके वजह से क्या होता है ना कि जो चीज़ें वो कह रहे हैं वो उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी मॉडिफाई होके आती है. फॉर एग्जाम्पल पैराग्राफ 4, एज वेन अंडर सम ट्रांजिटरी स्लैंट ऑफ लाइट ही इज टॉकिंग ही इज स्मोकिंग दो ही हैज फीचर्स चाइनीज हिज ब्लैक हेयर अनकेम्ड डिस्पाइट द कॉम ही ऑफन यूजेस. सो आप देख पा रहे हो कि कितने अच्छे से क्लॉज का यूज़ करके, शॉर्ट एंड लॉन्ग सेंटेंसेस का यूज़ करके उन्होंने डिस्क्रिप्शन दिया है. Whenever it obstructs his vision, except that when he is busy and preparations, the rhythm indicates the easy of rhythm भी देख पा रहे होगे, सुन पा रहे होगे, vision, preparation, इस तरीके की जो rhythm है वो काफ़ी easy और conversational flow of alert को show करती है, indicate करती है. And then a careful reader will hardly fail to note the sensitive use of words and phrases. हमें मतलब समझ में आएगा अगर हम एक अच्छे रीडर है, केयरफुल रीडर है, तो हम देख पाएंगे कितने अच्छे तरीके से वर्ड्स एंड फ्रेजेस को यूज़ किया गया है. और वर्ड्स हमेशा ग्रुप्स में आ रहे हैं जिसमें कि 2 or 3 वर्ड्स हैं, काफ़ी वेल बैलेंस्ड हैं. जैसे एवरी कलर इज़ लाइट, पेस्टल, डेलिकेट, ग्रासलेस, ट्रीलेस, बर्डलेस, पैराग्राफ 2, बीच, फॉन, एंड फाइनली देयर इज डार्कनेस एंड सॉल्ट लेक एंड द डिस्टेंट हाइट्स ऑफ जर्मू. यू कैन पिक एनी नंबर ऑफ सच एग्जाम्पल्स फ्रॉम दी पैसेज. इस तरीके से ग्रुप्स में वर्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगे. ऑल्सो नोट द वे द ऑथर यूजेस पंक्चुएशन. किस तरीके से पंक्चुएशन की यूज़ की जा रही है, पैरेंथिसिस, ब्रैकेट्स, कॉमास, सेमी कोलोन्स, कोलोन्स, डैशेज, फुल स्टॉप्स, इन सब का यूज़ किया गया है इस पैसेज में. द पोएट्स आई फॉर साउंड एंड कलर इज ऑल्सो इन एविडेंस. सोल गोल्ड माउंटेन ग्लोज इन द लेट नाइट, कैमल्स ग्रेज ऑन द ग्रीन प्लेन. आप देख पा रहे हो यहाँ पे किस तरीके से कोलोन है, सेमी कोलोन है, देन एपोस्ट्रोफी है, इन्वर्टेड कॉमा है ना. तो ये सब देखने को मिलते हैं. द साउंड पैटर्न्स एनहांस द रिदमिक इफेक्ट ऑफ द मेजर्ड इनफाइनाइटली वैरिड फ्लो ऑफ सेंटेंसेस. टू अवॉइड द एवर प्रेजेंट डेंजर ऑफ एन ओवर जेलस लेसन राइटर एग्जॉस्टिंग एवरीथिंग दैट कैन बी सेड ऑन स्टाइल एंड प्रिवेंटिंग द रीडर्स फ्रॉम मेकिंग देयर ओन ओरिजिनल कॉन्ट्रीब्यूशंस विच इन फैक्ट इज द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ दीज लेसन्स, वी शैल ब्रिंग द डिस्कशन ऑफ दिस पैसेज बाई विक्रम से टू अ क्लोज. इस तरीके से ये पैसेज होती है. एंड क्वेश्चन आप चेक करो एक बार,
किस तरीके से सेठ रिक्रिएट करते हैं आइसोलेटेड नेचर ऑफ द चाइडाम बेसिन, ये जो जगह थी कैसे आइसोलेटेड दिखाया राइटर ने, एंड किस डिवाइस को यूज किया उन्होंने इस एटमोसफियर को बिल्डअप करने के लिए। तो यहाँ सिर्फ एक क्वेश्चन आपको दी गई है, इसी के साथ में ये वाली पैसेज भी एंड होती है। सो आई थिंक हमने हाफ एन आवर में ये यूनिट कवर कर लिया है। नेक्स्ट में स्टार्ट करते हैं एक्सपोजिटरी प्रोज से।